and they kill cancerous tissues. इस टाइप की जो होती हैं ये हेल्थ के टिश्यूज को बर्न करके सही करती हैं. लेक्चर को ये लास्ट की कुछ 2-3 स्लाइड्स रह गई थी. Yes. Yes. Any issue regarding the voice or screen? Yes, ma'am. You are not audible perfectly. खराब नहीं हुई है. At that time, any issue? Yes, ma'am. वॉइस प्रॉब्लम है. एरिया ही चेंज करना पड़ेगा आपको. ये प्रॉपर बहुत ज्यादा आ रहा है. पिछला सेशन भी बहुत बढ़िया आपका रहा, लेकिन उसमें भी यही प्रॉब्लम थी. अच्छा. निवेदन यही है कि आप एरिया सेलेक्ट से जो है सही से कर लो, जहां से प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़े. Madam, go with cable network 1 minute. if you have nearest. This one is perfect. Can I start? Yes, yes. Yes, I know this is my cabin actually. This one is good. Okay. So the topic is micro communication and strategic sectors. This is from CSIR lab, Pilani, and this project working as a will continue also. And the contents speak about microwave tubes, that means devices, and requirement of communication like a strategic sectors, type of devices we use, TWT, magnetron, traveling wave tube, and magnetron, and TWT cavity is advancement and concept also. So also a platform near national and international scenario also, and the conclusion and future work also. See, this one is this tube. ये 2010 का ट्यूब है जो हमने चंद्रयान था. एक मॉड्यूल क्रिएट किया जाता है. आप जो सैटेलाइट देखते हैं, मैंने लास्ट टाइम भी आपसे डिस्कस किया, सैटेलाइट आप देखते हैं, वो सैटेलाइट असेंबल होता है इसरो में. उसकी डिवाइसेस और डिफरेंट बनाई जाती है, जिसमें हम मोस्ट प्रॉब्ली जो लैब सुनते हैं वो है जो IASC, CSIR, भैल, इसरो, समीर मुंबई, IIT गुवाहाटी. ये कुछ ऐसी इंस्टीट्यूट हैं जहाँ जितने भी नंबर ऑफ डिवाइसेस हैं वहाँ बनाए जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल हमने इस दिस इज कॉल्ड स्पेस ट्रैवलिंग वेव ट्यूब. ये किस फ्रिक्वेंसी पे काम करती है? इसका इनिशियल लेवल है 9 और अभी इस ट्यूब पे काम किया जा रहा है 24 टेराहर्ट्ज. सो
are very different, gigahertz to terahertz. That means the heat dissipation factor, heat factor are arise, but the material factor also updated. जैसे गर्म पानी डालते हैं तो आप क्या देखेंगे, वो उसको लेगा। आप कोई पिघलता हुआ लावा किसी स्टील के ग्लास में देखेंगे, स्टील का ग्लास टॉलरेट नहीं करता। तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दैट? डिफरेंस ये होगा कि दोनों मटेरियल्स में देंगे, जिसमें हम लावा डालना चाहते हैं या वोल्केनो जिस टाइप का वो होता है, हम उसके लिए टाइप का यूज करेंगे। तो ये जो यूटेंसिल प्रॉपर्टी है, इसको मटेरियल प्रॉपर्टी क्या बोलते हैं? इसको जो डिफरेंट फेराइट से बनाई जाती है। आई एक्सप्लेन दिस टाइप ऑफ ट्यूब बी फैब्रिकेटेड। पेन में एक स्प्रिंग देखी होगी, जो पेन आप यूज करते हैं ऊपर से जो बॉल पेन होता है, स्प्रिंग, आप इस स्प्रिंग को जो देखते हैं इसके अंदर रिफिल जाती है, दैट स्प्रिंग्स होल्ड्स gigahertz frequency, that is called helix। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, what is the helix? In form of spring, the first one is radio RFN, मतलब जो फ्रीक्वेंसी दे रहे हैं, हेलिक्स क्या करेगा, इस फ्रीक्वेंसी को मैच करते हुए कलेक्टर पर करके इस सिग्नल को आउटपुट में देगा। दो थिंग्स हैं आपकी, एक बार फिर से आई रिपीट दैट, इनपुट सिग्नल और आरएफ आउटपुट सिग्नल में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस इतना में आप देख पा रहे हैं, आरएफ इनपुट स्प्रिंग जैसा दिखाई दे रहा है, ट्यूब दिख रही है, दैट इज, ये ऑरेंज ट्यूब क्या है? इलेक्ट्रॉन बीम है, ये आरएफ इनपुट है। दैट मीन्स हम कॉम्बिनेशन किसका करवा रहे हैं? आरएफ इनपुट और उनका जो हम इंटरेक्शन करा रहे हैं, दिस इज कॉल्ड बीम, इसको हम कहते हैं। यही एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, और ये ट्यूब चंद्रयान किसी भी वर्जन में लगेगी, चाहे 1 2 3 अप टू जितने भी। क्यों लगती है ये ट्यूब? इस एमपीएम पावर मॉड्यूल, इस ट्यूब को बनाने के लिए जो कॉस्ट आती है वो अनबियरेबल है, लेकिन इससे क्या क्या एडवांटेज है? स्पेस में ट्यूब पहुंचती कैसे? जैसे अर्थ से यदि किसी ऑर्बिट को में जाना है, चंद्रयान मून में ही जाएगा। इस ऑर्बिट टू ऑर्बिट में स्विच होने पर हमें क्या चाहिए? सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, हाई फ्रीक्वेंसी, मतलब हम लो फ्रीक्वेंसी को एम्पलीफाई करके हाई कर रहे हैं। इतना इजी नहीं है, क्योंकि सिंपल सी बात है, स्पेस में किसी भी डिवाइस को यदि हम भेजते हैं तो वो हाई वेव, आप कैसे स्पेस में कैसी डिवाइस भेजते हैं? कॉम्पैक्ट टू कॉम्पैक्ट। हम इस डिस्टेंस चाहते हैं पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के साथ, तो हम हाई एफिशिएंट डिवाइस बनाते हैं। हाई एफिशिएंट डिवाइस के लिए ये स्ट्रक्चर, ये एग्जाम्पल के फॉर्म में इतना बड़ा है, ये दिखने में आपको होती है उतना ही पतला होता है, और उसके अंदर रॉड जो है पर्टिकुलर पॉइंट टू की होती है। दैट मीन्स अ टाइनी डिवाइस। इसके आसपास हम हैवी जनरेट करते हैं। देन उसके बाद आप देख पा रहे हैं कैथोड और इलेक्ट्रॉन बंचिंग। चार्ज नेगेटिव होता है, क्या होता है? कैथोड नेगेटिव क्या करता है? रिपेल करता है, कलेक्टिव पर हैवी जाते हैं, जिससे कि इलेक्ट्रॉन जो है पॉजिटिव टुवर्ड्स आ जाए। लेकिन यहाँ एक प्रॉब्लम क्रिएट हो बिटवीन दैम, दैट इज कॉल्ड बंचिंग प्रोसेस। बंचिंग प्रोसेस, व्हाट इज द बंचिंग प्रोसेस? नाम से क्या पता चलता है? बंचिंग पूछा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का बंच। अब इसको रिमूव करने का क्या प्रोसेस है? इलेक्ट्रॉन्स, फॉर एग्जाम्पल आप मंदिर में जाते हैं, एक जगह यदि आपकी लाइन रो नहीं बनी है तो क्या होगा? पर्टिकुलर रो बन जाएगा, तो 1 by 1। सेम थिंग यहाँ क्या होता है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, किसी इलेक्ट्रॉन किसी की कम होती है। इसको फिजिक्स में एक वर्ड होता है अर्ली इलेक्ट्रॉन एंड कलेक्टिव इलेक्ट्रॉन। अर्ली का वेलोसिटी बहुत ज्यादा होता है, देन जो लेट आता है इलेक्ट्रॉन वो भी उस डिस्टेंस पे आता है। सो बंचिंग, तो इलेक्ट्रॉन बंचिंग होने से जो करंट पास होना है प्रॉपर चैनल में वो नहीं
दूर करने के लिए हम क्या बनाते हैं, यहाँ पे कैविटी क्रिएट करते हैं। इनके सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर का नाम आप लिखते हैं सनरे 3D, CST, HFSS, दैट टाइप ऑफ डिफरेंट टाइप के लिए। नेक्स्ट, ये यूज कैसे किया जाता है। ये जो ट्यूब आप देख रहे हैं, ये पर्टिकुलर है। द फर्स्ट वन इज इलेक्ट्रॉन गन। द फर्स्ट वन इज इलेक्ट्रॉन गन। अमित सर, एनी at that point? No, no, not. Electron beam in klystron. एक मिनट। Hello. Is it done? Screen shared or not? Okay. So this one is first portion elect क्या पता चल रहा है गन क्या वर्क करता है। नंबर ऑफ बुलेट्स को बाहर से ऑफ इलेक्ट्रॉन को एमर्ज जो करता है, दैट इज द इलेक्ट्रॉन गन। दिस वन किया है जो, so you understand in a better way. The one is the second one is bunching cavity. Bunching cavity I already defined. The number of electron in form of bunches collected at second portion. This is regular of electrons so that they arrive in bunches at the output cavity. Done. The third one is catcher cavity. This is the different type of klystron. Electron excite in microwaves in the output cavity of the klystron. This is the catcher cavity. The next one is waveguide. What is a waveguide? जैसे आप किसी टैप से पानी खोलते हैं और यदि लेके जाना है, तो आप पानी को कैसे लेकर जाते हैं, आप एक पाइप को यूज करते हैं। तो ये वाटर पाइप क्या करता है, टू प्लांट तक पानी को ले जाने का काम करता है, दैट इज कॉल्ड पाइप। एंड वेवगाइड इज व्हाट, जो फ्रीक्वेंसी की लाइट या सिग्नल को लेकर जाता है थ्रू द वेवगाइड। अब ये टाइप की हो सकती है, सर्कुलर आपकी वेवगाइड हो सकती है, रेक्टेंगुलर वेवगाइड हो सकती है, इलेक्ट्रॉन को लेकर जाता है, दैट इज कॉल्ड वेवगाइड, which transport them to. And the last one is the electron absorbed in the beam stop. इसको एक another word भी is called collector, जो 5th नंबर पे आप देख पा रहे हैं। The next one is background. Slide is changing or not? How it can possible? Historical background of microwave tube. One minute. Background of microwave. Okay.
In 1904, this is the historical background to 80s to 1904, how we updated in microwave tube division or in microwave field. So some scientists and some procedure lies between the 80s to 1904. Features of microwave tubes. The key features are range. The range is 2 terahertz. This is a very wide range जो इसका key feature है. Second है RF वेव और इलेक्ट्रॉन बीम का इंटरेक्शन. जैसे मैंने आपको बताया, जो हेलिक्स में स्प्रिंग जैसा बताया था आपको, वो स्प्रिंग और आपके बीच का जो ट्यूब का लेंथ है जनरेट करते हैं, एम्पलीफाई करते हैं सिग्नल को. नेक्स्ट एम्पलीफिकेशन ऑफ माइक्रोवेव्स. किस टाइप की जनरेशन और माइक्रोवेव के रिजल्ट जो इंटरेक्शन होते हैं, जो एप्लीकेशंस हैं वो वाइड रेंज में आपकी आती हैं. नॉर्मल मोड में यदि हम बात करें इलेक्ट्रो सर्किट का, तो नॉर्मल मोड में सिंप्लीफाइड वे में माइक्रोवेव के थ्रू, डिवाइसेस के थ्रू इसको के फॉर्म में यूज किया जाता है. ऑसिलेशन, जो सिंपल ऑसिलेशंस होते हैं, जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को कैविटी इलेक्ट्रॉन बीम के नेचुरल प्रोसेस में अपग्रेड करते हैं. नेक्स्ट आरएफ स्ट्रक्चर जो होता है वो इंटीग्रेटेड ट्यूब में कैसे फॉर्म होता है. इस टाइप के जो ये फीचर्स हैं, इनके की फीचर्स होते हैं जस्ट लाइक. इसका क्लासिफिकेशन जो होता है, क्लासिफिकेशन होता है ईएम मोड. व्हाट इज द ईएम मोड? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मोड. Magnetic mode, just like a transverse nature and longitudinal nature. Slow wave structure, both tube are in a two-way parts, slow wave device and slow wave device को हम बोलते हैं slow wave structure, जिसमें हम क्या करते हैं, इंटरैक्शन जो कि लाइट की वेलोसिटी से स्लोली मूव करते हैं, एम्पलीफाई करते हैं, को आरएफ आउटपुट को कलेक्ट करती है. फास्ट वेव डिवाइस में रोटेशन होता है या लाइट का मोर देन लाइट से आगे बढ़कर इंटरैक्शन और एक्सेलरेशन होता है, जिसमें हम डिवाइस यूज करते हैं. ऊपर जो हम यूज करते हैं इसमें स्लो वेव स्ट्रक्चर में, इसमें हम यूज करते हैं ट्रैवलिंग वेव. नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन फॉर इस, जो हम स्टैंड पॉइंट्स इलेक्ट्रॉन्स लगाते हैं, ओ टाइप और एन टाइप हो जाती है. जो ओ टाइप होती है, एक आपने सुना होगा वर्ड ड्रिफ्ट वेलोसिटी, जो होती है वो अप्लाइड होती है मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू से. और वैसे ही एम टाइप, एक ये टाइप वही है स्लो वेव स्ट्रक्चर का, एम टाइप और ओ टाइप. ओ टाइप मैग्नेटिक फील्ड के लिए यूज होती है, यूज होती है. और एक हम थर्ड वन पढ़ते हैं जिसमें हम क्लासिफाई बोल सकते हैं स्पेस. इसका यूज जनरली नहीं होता है क्योंकि जितने भी डायोड्स बने होते हैं, गन डायोड, ट्रपेट डायोड, इम्पेट डायोड, इंटेंस स्पेस चार्ज के लिए बने होते हैं, जो वर्चुअली कैथोड मोड पर एप्लीकेबल होते हैं. एप्लीकेशन लास्ट लेक्चर में भी हम डिस्कस कर चुके हैं. अगेन आई डिस्कस. मिलिट्री एप्लीकेशंस हैं, इलेक्ट्रॉनिक वेलफेयर सिस्टम के लिए यूज में ली जाती है. इलेक्ट्रॉनिक काउंटर जो ईसीएम के नाम से आप जानते हैं, डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स में यूज आती है. सिविल सैटेलाइट डीप स्पेस कम्युनिकेशन, हाई एफिशिएंसी ब्रॉडबैंड और रिलायबिलिटी में इसका हम यूज करते हैं. माइक्रोवेव डिवाइसेस का है जैसे हीटिंग, कटिंग, आप इसका प्रोसेस डायग्नोस कर सकते हैं. हाई एवरेज फॉर्म में डिवाइस में हमें पल्सेस जनरेट करनी होती है. हीटिंग पर्पस से और फ्यूजन के लिए आप यूज कर सकते हैं. एक्सेलरेशन ऑफ चार्ज पार्टिकल इन एक्सेलरेटर्स, जितने भी एक्सेलरेटर फिजिक्स में पढ़ते हैं, एक्सेलरेटर्स बनाए जाते हैं. तो एक्सेलरेटर मतलब जो आपकी एफिशिएंसी है, इलेक्ट्रॉन को एक लोअर एनर्जी से लगा के हायर एनर्जी एम्पलीफाई करना होता है, उसमें हम माइक्रोवेव करके, माइक्रोवेव डिवाइसेस को यूज करके एक्सेलरेट किया जा सकता है. देन मैंने आपको हेल्थ इश्यूज के लिए बताया, मेडिकल और बायोलॉजिकली एप्लीकेशंस भी इसमें पॉसिबल है. ट्यूमर से, कैंसर ट्यूमर टिश्यूज को जानने के लिए आप मेडिकली जितने भी आप एक्सरे, नंबर ऑफ फ्रिक्वेंसीज का आप यूज देखते हैं. भी थेरेपीज होती हैं, ये सब फ्रिक्वेंसी को लेकर, हाई फ्रिक्वेंसी की जितनी भी डिवाइस होती है उनको
इश्यूज हमें बर्न करानी होती है बॉडी में, वो हम इन फ्रिक्वेंसीज से बर्न कर मेडिकली और हेल्थ यूज पर्पज से है। इसमें स्लो वेव ट्यूब्स का क्या रोल है, एप्लीकेशन मैंने फर्स्ट जो आपको डायग्राम दिखाया था दैट इज द ट्रैवलिंग वेव ट्यूब। ट्रैवलिंग वेव ट्यूब का यूज कहाँ है, इसकी ईसीएम रेडार मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में मैक्सिमम यूज बताया था। रेडार मेजर्स में इसका यूज होता है और कम्युनिकेशन सिस्टम में, बिकॉज रेडार कम्युनिकेशन सिस्टम। सो दिस इज द डिवाइस। फर्स्टली मैं आपको बताना चाहूंगी जो आप जस्ट वर्बली बोल रहे हैं, ये माइक्रोवेव डिवाइस, यदि आप लाइव देखना, जितनी भी डिवाइस मैं बता रही हूँ, जैसे लाइक आप नोट कर सकते हैं ट्रैवलिंग वेव ट्यूब, मैग्नेट्रॉन, जायरोट्रॉन, और आप इसकी पंचर कैविटी, सिंगल कैविटी, रिफ्लेक्स क्लिस्ट्रॉन एप्लीकेशंस में यूज होते हैं। हेलो, that is used also in CSIR lab Pilani, so you can go and see them। आप इस लैब, जिन बच्चों में क्यूरियोसिटी है कि नहीं ये दिखते कैसे हैं, ये पार्ट्स बनते कैसे हैं, फैब्रिकेट कैसे किए जाते हैं, आप चाहें तो ग्रुप में या जो भी है आई कैन हेल्प यू, मैं हेल्प कर दूंगी तुम्हें उस लैब में जाकर करने या फ्यूचर में उस पर काम करने के लिए। नेक्स्ट आता है क्लिस्ट्रॉन। क्लिस्ट्रॉन जो है ओवरऑल कैविटी, क्लिस्ट्रॉन में एक सिंपल फिनोमेना यूज होता है इन अ सर्कल पोजीशन। यूज करने के लिए आप रेडार, पार्टिकल एक्सेलरेटर और प्लाज्मा हीटिंग का यूज करते हैं फॉर कम्युनिकेशन। मैंने बताया मैग्नेट्रॉन का बेस्ट यूज आप माइक्रोवेव ओवन में देखते हैं, ये हीटिंग पर्पस के लिए यूज में आता है। जैसे आप इसका आपने लास्ट टाइम डायग्राम देखा तो आपने स्लाइड्स देखी होंगी, इसमें आप क्या देखते हैं, नंबर हैं वो एक्सेलरेट करवाए जाते हैं थ्रू द फ्रीक्वेंसी अप्लाइड, आरएफ इनपुट और आर के थ्रू। देन इसका मेडिकल एक्सेलरेटर भी, जैसे आपने देखा होगा कभी आप हेल्थ इश्यूज से या कहीं गए, इस टाइप से सर्कल करती है, उसके अंदर बॉडी पूरा जाती है, तो ये जो वार्मनेस है, दिस इज ऑल्सो वेरी हार्मफुल एस्पेक्ट फॉर आवर बॉडी सिस्टम, बट फॉर द हेल्थ उसका ट्रीटमेंट कराना है तो हमें वो लेना होता है। जैसे आप देखते नहीं, आप यूजुअली एमआरआई, ये हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होते हैं, तो इतना इजीली डॉक्टर रिकमेंड नहीं, वेट करते हैं कि 2 से 3 देखते हैं, देन फिर आप ये एमआरआई करा लीजिए या इस टाइप की ये थेरेपी, क्योंकि ये जो वेव्स होती हैं ये हार्मफुल होती हैं हमारी बॉडी के लिए। भी हैं, लिमिटेशंस कैसी हैं इनकी, पर्टिकुलर मान लीजिए कोई डिवाइस है जो इसी के लिए बना है। जैसे आप फॉर एग्जांपल आप कई बार देखते हैं कि आप ऑनलाइन कोई चीज मंगा रहे हैं तो सही आपके लिए पैक हुई और बर्स्ट हो गई है, दैट मीन्स पर्टिकुलर क्राइटेरिया में उसे लॉन्च नहीं किया। आप देख पा रहे हैं डायमेंशंस ऑफ आरएफ सर्किट रिड्यूसेस एज अ लिमिटेड पावर हीटिंग कैपेसिटी ऑफ आरएफ सर्किट। जैसे जैसे आप फ्रीक्वेंसी को बढ़ाते हैं, हीट कैपेसिटी, जो पावर हीटिंग कैपेसिटी है वो धीरे धीरे क्या होती जाती है, कैपेबल नहीं हो पाती है, क्योंकि हीट के साथ फ्रीक्वेंसी बढ़ती है तो हीट डिसिपेशन की प्रॉब्लम उस डिवाइस में आने लगती है। देन आप देख पाएंगे जो होती है उनकी जो फ्रीक्वेंसी है वो धीरे धीरे फ्रीक्वेंसी यदि बढ़ती जाती है तो उसकी डिसऑर्डर देखेंगे। जैसे यदि किसी एक लंबी ट्यूब में आप पावर इनपुट देंगे, बर्न होने का पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, जबकि उसको स्लॉटेड में आप पर्टिकुलर मटेरियल चेंज, उसकी ज्योमेट्रिकली फिगर खराब हो सकता है लेकिन वो एप्लीकेबल फॉर एफिशिएंट वे। नेक्स्ट आप देखते हैं बेसिक फीचर ऑफ फास्ट वेव डिवाइस। फास्ट वेव डिवाइस सर्कुलर फॉर्म में होते हैं, जिनमें इसमें बंचिंग प्रोसेस या बंचिंग की जो रेंज है वो होती जाती है। ये जायरोट्रॉन एक डिवाइस होती है जो फास्ट होती है, जो हाई एप्लीकेबल डिवाइसेस इन सैटेलाइट ऑल्सो, जस्ट मिसाइल्स ऑल्सो, इसमें मिसाइल्स में भी यूज किया जाता है। इसमें हम क्या देखते हैं, नंबर ऑफ
के थ्रू इलेक्ट्रॉन की बंचिंग से इंक्रीज किया जाता है, कैविटी से एम्प्लीफिकेशन मिलता है इसको। जायरोट्रॉन का ग्राफ है, जायरोट्रॉन का डायग्राम है, ये वाला जो पोर्शन है इसमें रोटेट करता है, जिसमें यहाँ से लेते हैं और इनपुट पे डालते हैं इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे जो माइक्रो सेकेंड्स होते हैं उसमें एक्सेलरेट करते हैं। ये जायरोट्रॉन का बेसिक स्ट्रक्चर है। यूजर एजेंसीज, नंबर ऑफ जो सीरी पिलानी है वहाँ पे हमारे पास डिफरेंट टाइप की रिक्वायरमेंट्स आती हैं कि ये काम हमें चाहिए, हमें इतनी लेस देन कम एक्चुअल में जो डिवाइस बनाने को मिलती है। जैसे हमें कोरिया का प्रोजेक्ट आया है 5 करोड़ का, जैसे प्रोजेक्ट आते हैं उनकी रिक्वायरमेंट क्या होती है, वो ये चाहते हैं कि हमारा पावर इनपुट तो कम हो, पावर मिल जाए, हम फ्रीक्वेंसी हाई अप्लाई कर दें, लेकिन बर्निंग कैपेसिटी या जिसको कैपेसिटी या एक डिफरेंट वर्ड और है हार्मोनिक्स, या आप एक लैंग्वेज यूज करते हैं इंटरमॉड्यूलेशन, इसका फैक्टर हमारा नॉइस रेशियो कम हो जाए, इसका जो बैंडविड्थ गेन है वो 50 से 70 dB हो जाए, जबकि यदि अच्छी से अच्छी ट्यूब को आप गेन देखेंगे तो उसका 28% गेन होता है। बट जो होती है रिक्वायर कि हमें ऐसी ट्यूब बना के दी जाए जिसमें 50 से 70% dB गेन मिले, इट नॉट पॉसिबल। और इनपुट वो कितना देना चाहते हैं 10 मेगावाट तक, जबकि पॉसिबल नहीं है। हम ट्यूब को सक्सेसफुली भी बनाते हैं, क्योंकि होता क्या है जब भी हम कोई ट्यूब डिजाइन करते हैं स्पेस के लिए, इनपुट वर्सेस आउटपुट में एफिशिएंसी, लीनियरिटी, पावर इनपुट, गेन, सैचुरेशन सभी फैक्टर्स पे काम करते हैं। जैसे इसमें देखो एक लास्ट सेकंड एक फैक्टर दिया है एफिशिएंट, इस टाइप की थर्मल प्रॉपर्टी हो उसकी कि उसका जो उसको हम कंट्रोल कर सकें, जबकि फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पे किसी भी मटेरियल का बर्निंग पावर होना ही है, बट फिर भी करने की कोशिश करते हैं, सक्सेस नहीं होता है तो पैरामीटर्स चेंज किए जाते हैं। अब लास्ट तक देख रहे हैं आप एनवायरमेंटल, जो ट्यूब बनाई जाए वो कैसा हो, एनवायरमेंटल कंडीशन के अकॉर्डिंग हो। जैसे आप भेज रहे हैं, आपको पता है चंद्रायन है, मून में क्या है, वार्मनेस है या कूलनेस है, कूलनेस है, सन के सराउंडिंग में वो काम नहीं करेगी। तो हम कोई भी ट्यूब देते हैं तो सामने से जब रिक्वायरमेंट आती है, एक मिनट, has some issue to meet. Yes, this one is good. The many years to use to 1 gigahertz to 100 gigahertz, जो स्टेज में जब पावर डिवाइस थी 1940 के आसपास से 50 तक में 1 गीगाहर्ट्ज से हमने की थी, और अभी हम 2000 तक टेराहर्ट्ज में पहुंच गए हैं। तो ये हमारा एक ग्राफ है जो नंबर ऑफ एजेंसी ने अपग्रेड किया है। दिस वन इज ऑल्सो मैपिंग सेंटर, ये हिस्ट्री है सैटेलाइट की जो कब और कहाँ बनाई गई थी। यस, okay, so this is the history in 1944 TWT phenomena, in 47 the practically first space TWT, 1962 by BEL Bell Lab है ये, इसकी एफिशिएंसी पे काम किया है जो 10% हुई। देन सी बैंड को फैब्रिकेट किया 1980 में। देन TWT का डिजाइन और टेक्नोलॉजी दोनों ही प्रोसेस में था। 1995 में रियलाइजेशन ऑफ न्यू NPM, जिसको मैंने कहा था पावर मॉड्यूल,
जो बने थे, जो डिज़ाइन एस्पेक्ट्स में स्टार्ट हो गए थे, देन उसका एडवांटेज के लिए जो TWT के लिए यूज़ किया गया, देन फर्स्ट 1997 में इसरो के लिए कॉम्पैक्ट मिलकर, मतलब बेल और सीडी के कोलैबोरेशन में एक इसरो से एक प्रोजेक्ट 7 में उसमें एक सक्सेसफुली ट्यूब डिजाइन करके दी गई थी, जिसके फैक्ट्स थे जो स्पेस ट्रैवलिंग ट्यूब में, जिसमें यूजुअली, हेलो, यस, एनीवन? So this is the different type of bed, इनके जो लाइफ टाइम है एंड एफिशिएंसी, डिफरेंट टाइप ऑफ लाइफ टाइम एंड एफिशिएंसी ऑफ रिलायबिलिटी. Zyro device microwave MPM, this is the power module, multi-beam technology, fabrication technology, vacuum microcontroller device, this is only basic of VSW, high power microwaves, HPV, this is the module form MPM, compact inner module also fabricated in series. This picture just like that. See, microwave power module for Chandrayaan 1. Multi-beam cluster also from CD Pilani. This is the different type of structural meters and advantage of just for example,